टू माय चैनल ऑल जॉब नोटिफिकेशन। सो फ्रेंड्स, हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश शिमला, इसका जो ओवरऑल रिज़ल्ट है, जो आपका रिटन मेंस एग्जामिनेशन एंड टाइपिंग टेस्ट हुआ था, तो उसका फाइनल रिज़ल्ट आउट हो चुका है। ठीक है, यहाँ पे लिखा है ओवरऑल रिज़ल्ट इन द ऑर्डर ऑफ रोल नंबर ऑफ कैंडिडेट हु हैव अपीयर्ड इन रिटन और मेंस टेस्ट एंड टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश और हिंदी फॉर द पोस्ट ऑफ क्लर्क ऑन द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी। ठीक है, जो कि आपका हुआ था 7 अप्रैल एंड 14 और 15 अप्रैल रिस्पेक्टिवली। सो यहाँ पे रोल नंबर हैं कैंडिडेट के नितिन कुमार। ठीक है, नेट रिज़ल्ट ऑफ कॉलम नंबर 7, 8, 9। ठीक है, यस जिसमें लिखा है वो आप देख सकते हैं, वो क्वालिफाइड है। जिनका नो लिखा है वो क्वालिफाइड नहीं है। ओके, सो हियर इज़ द लिस्ट। इसका PDF लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में पिन करवा दूंगी, वहाँ से आप लोग चेक कर लीजिएगा अपना रिजल्ट। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल दोज हु हैव क्लियर्ड डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रिजल्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एग्ज़ाम। सो मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत अच्छी जॉब है, शिमला में ही आपकी पोस्टिंग होगी। ठीक है, मतलब लाइफ टाइम वहीं पे है। चलो फाइनली इन्होंने कोई तो रिज़ल्ट आउट किया। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये लास्ट रोल नंबर है 245286 निखिल कालिया, अनरिजर्व जनरल कैटेगरी के हैं ये। ठीक है, और इनके मार्क्स जो हैं रिटन टेस्ट के वो आउट ऑफ 80 45 मार्क्स हैं, क्वालिफाइड मार्क्स है 36। ठीक है, और टाइपिंग टेस्ट भी इनका क्वालिफाइड है। हिंदी जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था, अच्छा 2 टाइपिंग टेस्ट थे, इसमें हिंदी भी और इंग्लिश का भी था। हिंदी में इनका नॉट क्वालिफाइड हुआ। सॉरी क्वालिफाइड ये दिख रही है मेरे को, कौन है ये, अनुज कुमार, OBC कैटेगरी के हैं, ये क्वालिफाइड है इनका। और एक तारा चंद जी हैं, SC कैटेगरी के, इनके मार्क्स अच्छे हैं 63 एंड क्वालिफाइड किए इन्होंने दोनों हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। सो यस, क्वालिफाइड। सो बहुत सारे हैं यहाँ पे, आप लोग देख सकते हैं। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल दोज हु हैव क्लियर्ड दिस एग्ज़ाम एंड हैव अ बेस्ट जर्नी अहेड।